नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस यूट्यूब चैनल आयुर्वेदिक उपचार में। आज के इस वीडियो में जानते हैं अगर किसी को अस्थमा की समस्या है यानी कि श्वसन संबंधी रोग हो, या फिर आपको कफ की समस्या है, या फिर रतौंधी की समस्या है, तो उसके लिए सबसे बेस्ट औषधि है पिप्पली। जी हाँ, इसको कैसे इस्तेमाल करना है ये समझ लेते हैं। इसके लिए करना क्या है, अगर किसी को भी सांस की प्रॉब्लम है, अस्थमा की प्रॉब्लम है, दमा की प्रॉब्लम है, तो उन लोगों को पिप्पली लेना चाहिए और उसका चूर्ण बना लेना चाहिए। और उस चूर्ण का आपको मात्र 2 ग्राम की मात्रा का सेवन करना है सुबह को और शाम को। आपको 2 ग्राम की मात्रा सुबह लेनी है, 2 ग्राम की मात्रा शाम को लेनी है। लेकिन स्टार्टिंग में जब स्टार्ट कर रहे हो तो 1-1 ग्राम सुबह और 1 ग्राम शाम को लीजिए। फिर आप कुछ दिन के बाद यानी कि 1 सप्ताह के बाद 2 ग्राम तक लेने लगिएगा। आपकी प्रॉब्लम देखेंगे कि जड़ से समाप्त होने लग जाएगी। बस इसको तब तक रखिएगा कंटिन्यू जब तक कि आपकी प्रॉब्लम सोल्व नहीं हो जाती है। जिनको भी सांस संबंधी दिक्कत है यानी कि सांस फूलती है, चढ़ने में भी सीढ़ियां बहुत से लोगों को भी दिक्कत होती है, तो जिनको भी सांस की दिक्कत है उनको ये तरीका जरूर अपनाना चाहिए। पिप्पली लेना चाहिए और उसका आपको सेवन करना चाहिए। अब आइए बात कर लेते हैं उनके संबंध में जिनको आंखों की संबंधी समस्या है या नहीं है, तब भी अगर ये प्रयोग करेंगे तो आंखें आपकी स्वस्थ रहेंगी। पिप्पली आपको लेना है, उसका चूर्ण बना लेना है। उस चूर्ण को आप घी में मिक्स कर लीजिए। गाय का घी हो तो सबसे बेस्ट रिजल्ट मिलेगा आंखों के लिए। घी में उसको मिक्स कीजिए। इसके बाद रुई की बाती में लगा करके उसको जला करके अंजन बना लीजिए, यानी कि काजल बना लेना है। जैसे काजल माताएं बहनें बहुत पहले से बनाती रही हैं आप सभी के लिए, हम सभी के लिए, और कहा जाता था कि काजल से नज़र नहीं लगती है। नज़र नहीं लगने का मतलब ही यही है कि आपको किसी भी प्रकार की दिक्कत नज़र संबंधी ना हो, यही असली नज़र न लगना है, यानी कि आपकी आंखों की रोशनी बेहतर रहती है। ये पिप्पली का तरीका अगर अपनाएंगे आप और अंजन की तरह से काजल लगाएंगे तो इससे आंखों की रोशनी सही होती है और मोतियाबिंद की समस्या और खास करके जिनको रतौंधी की समस्या होती है उनकी समस्या जड़ से समाप्त हो जाती है। रतौंधी में रात को दिखता नहीं है तो उनके लिए बेस्ट तरीका है आंखों की रोशनी के लिए और अस्थमा के लिए पिप्पली का ये प्रयोग रहा। आज की ये वीडियो रही। ऐसी ही नई वीडियो इस चैनल के माध्यम से हम लेकर के आते रहते हैं, तो ऐसी नई वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएं नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। साथ ही साथ वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट कर दीजिए ताकि अन्य लोगों तक पहुंच सके। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में। तब तक खुश रहें, आनंदित रहें। धन्यवाद, नमस्कार दोस्तों।